एक दिन किट्टू नदी में गिर गया। यह सब खरगोश मोकू देख रहा था। मोकू ने झट से किट्टू का हाथ पकड़ा और उसे पानी में बहने से बचा लिया। फिर मोकू किट्टू को अपने पास ले आया और उसकी देखभाल करने लगा। कुछ समय बाद किट्टू पूरी तरह ठीक हो गया। अब वे अच्छे दोस्त बन गए और साथ में खेलते कूदते। एक दिन जंगल में एक शिकारी आया। उसने रास्ते में जाल बिछा दिया। उसी रास्ते से मोकू गुजर रहा था और शिकारी ने उसे पकड़ लिया। शिकारी मोकू को अपनी गाड़ी में लेकर जा रहा था, लेकिन तभी उसके पीछे एक और गाड़ी थी जो पुलिस की थी और उसमें पुलिस के साथ किट्टू भी था। पुलिस ने शिकारी को पकड़ लिया और मोकू को बचा लिया। अब मोकू और किट्टू की दोस्ती और गहरी हो गई। उन्होंने सीखा कि सच्चे दोस्त हर मुश्किल में एक दूसरे की मदद करते हैं। अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल हार्डेस्ट AI को सब्सक्राइब करें।